السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما تنفعنا به. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم و مكرم ناظرين و سامعين، بائیس رجب کو ہمارے ملکوں انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش، نیپال میں رجب کے کونڈوں کے نام سے ایک مخصوص رسم ادا کی جاتی ہے. اس دن کھیر بنا کر اور اسی طریقے سے دودھ مخصوص برتنوں کے اندر ان چیزوں کو ڈال کر تقسیم کیا جاتا ہے اور اسی کو رجب کے کونڈوں کا نام دیا جاتا ہے. لوگ اس چیز کو ثواب کا کام سمجھتے ہیں اور اسے دین سمجھتے ہیں، اسی لیے اس رسم کو ادا کیا جاتا ہے. اور اس رسم کے ثبوت یا دلیل کے طور پر عموماً ایک کہانی سنائی جاتی ہے، بیان کی جاتی ہے، لکڑہارے اور اس کی بیوی کی کہانی، کہ وہ حضرت جعفر صادق رحمت اللہ علیہ ان کے نام کے کونڈے دیا کرتے تھے تو ان کے رزق میں بہت زیادہ برکت ہوئی، اللہ نے بہت زیادہ مال و دولت سے ان کو نوازا. اور جب بادشاہ کو اور اس کی بیوی کو اس کے بارے میں پتہ چلا تو انہوں نے اس چیز کا انکار کیا، اس کو جھٹلایا، جس کی وجہ سے بادشاہ کی بادشاہت جاتی رہی اور جو بھی اس کے شاہی معاملات سے ان سے وہ محروم ہو گیا. یہ کہانی بھی اس موقع کے اوپر بیان کی جاتی ہے اور بڑی معروف ہے. حقیقت بات یہ ہے کہ رجب کے کونڈے ان کا دین کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے اور نہ ہی یہ ثواب، نیکی اور عبادت کا کام ہے، کیونکہ رجب کے کونڈوں کی ابتدا اور ان کا آغاز ہندوستان کی ایک ریاست رامپور میں 1906 کے اندر کیا گیا، اور اس سے پہلے اس رسم کو کوئی جانتا بھی نہیں تھا اور کوئی پہچانتا بھی نہیں تھا. تو دین مکمل ہونے کے صدیوں بعد جس چیز کو ایجاد کیا گیا ہو، وہ چیز دین اور ثواب کا کام کیسے ہو سکتی ہے؟ پھر اسی طرح سے یہ جو تاثر دیا جاتا ہے اور اس کی نسبت حضرت جعفر صادق رحمہ اللہ کی طرف کی جاتی ہے، تو یہ نسبت بھی بے بنیاد ہے. کیونکہ اگر کوئی شخص حضرت جعفر صادق رحمہ اللہ کی ولادت کی خوشی میں ایسا کرتا ہے تو ان کی ولادت ربیع الاول یا کسی اور مہینے میں ہے اور ان کی وفات شوال کے مہینے میں ہے، تو یہ بھی ممکن نہیں ہے. اور اسی طریقے سے اگر کوئی شخص اس نظریے سے کرتا ہے کہ میں حضرت جعفر صادق
रहमतुल्लाह अलैह उनके नाम की नियाज के तौर पर ये देता हूं, तो ये तो सरीहन शिर्क है, क्योंकि नजर व नियाज ये इबादत का काम है और इबादत सिर्फ अल्लाह तबारक व ताला ही के लिए खास है और उसी की इबादत होनी चाहिए। तो कोई भी नजरिया हो, कोई भी सोच हो, 22 रजब को दिए जाने वाले कूड़े दीन इस्लाम के साथ इनका कोई ताल्लुक नहीं है। और जो शख्स इस रस्म को अदा करता है और वो समझता है कि उसको अजर मिलेगा, उसको सवाब मिलेगा, तो अजर व सवाब मिलने की बजाय उल्टा वो शख्स गुनाहगार होगा और बहुत बड़े जुर्म का मुर्तकिब होगा। खुसूसन अगर वो हजरत जाफर सादिक रहमतुल्लाह अलैह की नियाज के तौर पर ये काम करता है, तो यकीनन वो शिर्क का मुर्तकिब हो रहा है, और ये शिर्क छोटा शिर्क नहीं बल्कि शिर्क अकबर है, जिसके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नल्लाहा ला यग़फिरु अन युशरका बिह व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, कि अल्लाह ताला शिर्क को कभी माफ नहीं करेगा और उसके अलावा जो गुनाह है जिसके लिए चाहेगा उनको माफ कर देगा। और कुरान करीम के अंदर कई एक मकामात पर वाज़े तौर पर सराहत के साथ ये जिक्र किया गया है कि वमा उहिल्ला बिही लिगैरिल्लाह, कि जिस जानवर को, जिस चीज को अल्लाह के अलावा किसी और की तरफ मंसूब किया जाए, यानी जिस चीज के ऊपर या जिस जानवर के ऊपर गैरुल्लाह का नाम लिया जाए, कुरान करीम ने ऐसी चीज को या ऐसे जानवर को मुहर्रमात में शुमार किया है, यानी उसका खाना हराम कर दिया गया है। असल बात यह है कि 22 रजब को ये जो कूड़े बनाए जाते हैं इनके पीछे कुछ और हकीकत है जिससे आज अक्सर लोग गाफिल हैं। 22 रजब 60 हिजरी एक अजीम साहबी हजरत मुआविया बिन अबी सुफियान रजी अल्लाह अनुमा की वफात का दिन है, और दुश्मनाने सहाबा रवाफिज और शिया हजरत मुआविया रजी अल्लाह अनहु की वफात के ऊपर खुशी मनाते हैं। चुनाचे उनकी तरफ से 22 रजब को ये सारे के सारे एहतिमाम किए गए, और फिर ये लकड़हारे की कहानी घड़कर उसको एक और रूप देकर अहले सुन्नत के अंदर, सुनियों के अंदर इसको राइज किया गया। और ये बात रवाफिद और शिया की मोतबर किताबों के अंदर मौजूद है कि 22 रजब का दिन हजरत मुआविया रजी अल्लाह अन्हु की वफात का दिन है, और शिया और रवाफिद के अकाबरीन बड़ों ने लिखा है कि ये उनके लिए खुशी का दिन है, मुसर्रत और सुरूर का दिन है। तो हम लोग ना जानते हुए हजरत मुआविया रजी अल्लाह अनु की वफात के ऊपर खुश होने वालों की खुशी के अंदर हम गोया की शिरकत कर रहे हैं। ये रजब के कूड़े बनाकर और इनको तकसीम करके, और लोग समझते हैं कि ये सवाब या नेकी का काम है। जैसा कि बार बार आपने सुना कि इन चीजों का दीन इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, इन कामों का दीन इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो ये इख्तिसार के साथ रजब के कूड़ों की तारीख और उनकी हकीकत आपके सामने रखी, तो एक मुसलमान की जिम्मेदारी बनती है कि वो खुद भी इस किस्म की गैर शरई और इसी तरह से मनगढ़ंत रस्मों और शिरकिया रस्मों और कामों से अपने आप को बचाए, और खास तौर पर उन कामों से अपने आप को बचाए जो काम अहले बिदअत ने, दुश्मनाने सहाबा ने ईजाद किए हैं और उनको अपने मजमूम और बातिल नजरियात के सबूत के तौर पर या उनकी ताईद के तौर पर वो करते हैं। तो ऐसी तमाम चीजों से, तमाम रस्मों और कामों से इज्तिनाब, ये हमारी दीनी और शरई जिम्मेदारी है। उसके बाद आज की मजलिस में दूसरी चीज जिसके ऊपर हमने बात करनी है
वो ये कि अवामुन्नास के अंदर ये बात बड़ी ही मशहूर और मारूफ है कि 27 रजब की रात को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर तशरीफ ले गए थे, इसलिए अवामुन्नास इस रात को शबे मेराज का नाम देते हैं। और फिर अपने गुमान के मुताबिक वो इस रात को जागने का, इबादत करने का, नवाफिल पढ़ने का एहतिमाम करते हैं, मस्जिदों के अंदर चरागाह करना, मस्जिदों की इमारतों को सजाना या इसके अलावा दीगर अहम बिल्डिंगों इमारतों को सजाना, उनके ऊपर लाइटिंग करना, और फिर इस 27 रजब की रात को फजीलत वाली रात समझना, ये सारी की सारी चीज़ें होती हैं। और 27 रजब का जो दिन होता है उसको भी बड़ी खसूसियत दी जाती है और बड़ा उसके बारे में एहतमाम किया जाता है। और फिर 27 रजब का रोज़ा भी अब लोगों ने रखना शुरू कर दिया है और उसके बारे में मन घड़त झूठी रिवायात उसकी फजीलत के बारे में बयान करने से भी नहीं कतराते हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम के ऊपर झूठ बोलने से भी नहीं कतराते हैं। 27 रजब के दिन रोजा रखने की फजीलत के बारे में मनगढ़ंत और झूठी हदीस को बयान करने से। और फिर इस रोजे के ऊपर बड़ा अजर व सवाब जिक्र किया जाता है। तो ये सारे का सारा एहतिमाम होता है 27 रजब की रात को और 27 रजब के दिन को। हकीकत क्या है? हकीकत यह है कि 27 रजब की रात को यकीन के साथ शबे मेराज नहीं कहा जा सकता है और ना ही यकीन के साथ कोई यह कह सकता है कि रजब ही का महीना था कि जिस महीने में नबी करीम अलैहिस्सलाम मेराज पर तशरीफ ले गए। सबसे पहली बात तो यह है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम किस साल, किस महीने और किस तारीख को मेराज पर तशरीफ ले गए थे, मुअर्रिखीन के दरमियान इसके बारे में इख्तलाफ है। कमोबेश 6 अकवाल इस सिलसिले में मिलते हैं मुअर्रिखीन के। किसी ने कहा कि जिस साल नबी अलैहिस्सलाम को नबूवत मिली उसी साल आपको मेराज कराया गया, किसी ने कहा नबूवत के 5वें साल, किसी ने कहा कि नबूवत के 10वें साल, और किसी ने कहा कि हिजरत से चंद महीने पहले। तो ये मुख्तलिफ अकवाल इस सिलसिले में मिलते हैं। तो जब कोई यकीनी बात है ही नहीं और कोई मोतबर या मुत्तफका या जिसको तस्लीम किया जाए वो कौल मिलता ही नहीं है इसके बारे में, तो एक मुसलमान कैसे यकीन के साथ कह सकता है कि 27 रजब ही की रात थी जब आप अलैहिस्सलाम मेराज पर तशरीफ ले गए थे। इससे आप खुद अंदाजा कर लें कि अगर 27 रजब की रात शबे मेराज होती या इस रात की कोई खास फजीलत होती या इस रात के कुछ खास अहकाम होते या इस रात के अंदर कुछ मखसूस इबादात होती और फिर मुसलमान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से ही इस रात में इबादत वगैरह का एहतिमाम अगर चलते करते चले आ रहे थे तो फिर मुअर्रिखीन के दरमियान इस रात की तायीन में इख्तलाफ ना होता। तो ये इख्तलाफ बताता है कि 27 रजब की रात को शबे मेराज समझना और इस रात को ये सारे के सारे काम करना, ये एहतिमाम करना वगैरह, इनका दीन के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। अगर अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के जमाने में, सहाबा के जमाने में, ताबईन के जमाने में, आइम्मा मुहद्दिसीन के जमाने में जो यकीनन दीन की तरफ ज्यादा सबकत करने वाले थे, खैर के अंदर आगे बढ़ने वाले थे, तो अगर उनके जमाने में कोई ऐसा काम होता और इसी रात को ही शबे मेराज माना जाता तो मुअर्रिखीन के ये 6-6 अकवाल ना होते उसकी तायीन के बारे में, कोई कुछ कह रहा है और कोई कुछ कह रहा है। दूसरी बात, अगर 27 रजब की रात को शबे मेराज मान भी लिया जाए तो इस रात को इबादत के लिए खास करना और इबादत का एहतिमाम करना, नवाफिल को अदा करना, ये सारे के सारे काम करना जिनकी तरफ आपके सामने इशारा किया है, इनकी क्या दलील है? क्योंकि किसी रात को
किसी मखसूस रात को इबादत करना या किसी रात को इबादत के लिए खास करना, इसके लिए अलग से दलील चाहिए, जो कि यहां पर नहीं है। अगर 27 रजब की रात इबादत की रात थी, नवाफिल पढ़ने की रात थी, इस रात को जागना बड़ा ही इबादत सवाब अजर का काम था, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी में ये रात कई मर्तबा आई। अगर हम मेराज को चंद महीने पहले भी तस्लीम कर लें हिजरत से, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत से चंद महीने पहले मेराज पर तशरीफ ले गए थे, अगर हम इसको तस्लीम कर लें, तो कम अज कम रसूल करीम अलैहिस्सलाम की मुबारक जिंदगी में ये रात कम अज कम 10 मर्तबा आई। और सहाबे किराम का जमाना देख लें, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से जाने के बाद तकरीबन एक सदी तक दुनिया के अंदर रहे, आखिरी सहाबी की वफात 110 हिजरी के अंदर, तो ना नबी अलैहिस्सलाम से यह कोई इहतमाम मिलता है कि आपने मस्जिद नबवी को सजाने का हुक्म दिया हो, चरागा करने का हुक्म दिया हो, मदीना के अंदर लाइटिंग हुई हो और इस रात को चराग जलाकर मदीना की गलियों को रोशन किया गया हो, वगैरह वगैरह, इस चीज का कोई सबूत नहीं मिलता। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने 27 रजब की रात को नफिल पढ़े हो, सहाबा को तरगीब दिलाई हो, कभी कोई ऐसा मौका नहीं आया है। और फिर नबी अलैहिस्सलाम ने या सहाबा में से किसी ने 27 रजब के दिन को रोजा रखा हो या उसकी फजीलत बयान की हो, किसी सही हदीस के अंदर उसका कोई जिक्र नहीं मिलता है। और इसी को उलमा बिदात का नाम देते हैं। तो जिससे पता चलता है कि 27 रजब की रात को या 27 रजब के दिन को जो मखसूस आमाल किए जाते हैं, उलमा के नजदीक ये बिदात शुमार होंगे, ये बिदात के काम है, ये लोगों ने अपनी तरफ से घड़े हुए हैं और लोगों ने इन चीजों को, कामों को घड़कर इनके ऊपर दीन का लेबल लगा दिया है, हालांकि दीन इस्लाम इन तमाम चीजों से बरी है। इबादत का काम सिर्फ वही है जो रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने किया हो या उसका हुक्म दिया, उसकी तरगीब दिलाई हो। कोई काम जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतौर इबादत, बतौर सवाब नेकी के नहीं किया है, वो दीन नहीं हो सकता है। हम लोगों को हमेशा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह फरमान याद रखना चाहिए, मन अमिल अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुवा रद्द। आप फरमाते हैं मन अमिला, जिसने भी कोई अमल किया। अब यहां से अंदाजा लगा लें, जो लोग कहते हैं कि इतने लोग जो कर रहे हैं कैसे गलत हो सकते हैं, आपने फरमाया मन अमिला अमलन, जिसने भी अमल किया, अमलन कोई भी अमल किया, लैसा अलैहि अमरुना, उस अमल के ऊपर हमारा हुक्म ना हो, हमारी तस्दीक ना हो, यानी वो अमल, वो काम हमारी शरीयत में, दीन में ना हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं करने वाला कोई हो या करने वाले कितने ज्यादा क्यों ना हो, क्योंकि मन का लफ्ज उमूम के लिए आता है, और फरमाया अमलन, कोई भी अमल क्यों ना हो, फहुवा रद्दुन, तो वो मरदूद है अल्लाह ताला के, उसकी कोई हैसियत नहीं। तो इसलिए जो इंसान इस मौके के ऊपर अपना वक्त लगा रहा है, पैसा लगा रहा है, और वो समझता है कि मैं बड़ा ही इबादत का काम कर रहा हूं, वो शख्स अपने वक्त और पैसे को बर्बाद कर रहा है, क्योंकि उसके वक्त लगाने का भी कोई फायदा नहीं मिलेगा उसको, और उसके माल खर्च करने के ऊपर भी उसे कोई अजर अल्लाह के यहां मिलने वाला नहीं है, क्योंकि ये रसूल करीम अलैहिस्सलाम का फैसला है। तो ये बिदात के काम है, ये बिदई आमाल है, नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत में इनका कोई सबूत तो क्या, अतना सा इशारा भी इन इस 27 रजब के बारे में या इसकी फजीलत के बारे में या इस रात को क्याम इबादत के बारे में, इस 27 रजब के दिन को रोजा रखने के बारे में, अतना सा इशारा भी इसके बारे में किसी से हदीस में नहीं मिलता है। इसलिए यह काम दीन कैसे हो गया, ये काम इबादत कैसे हो गए। अब कई लोग होते हैं जब उनको यह कहा जाता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह काम नहीं किया है, सहाबे किराम ने यह काम नहीं किया है, तो आगे से उनका जवाब होता है ठीक है, हम भी तस्लीम करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रात को इबादत नहीं की है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 27 रजब के दिन का रोजा नहीं रखा है, सहाबा ने कोई ऐसा काम इस मौके पर नहीं किया है, कर ले तो क्या हर्ज है,
कर ले तो क्या हर्ज है, नेकी का काम है, सवाब का काम है, अजर का काम है, मसला क्या है आखिर इसके अंदर? कोई गुनाह का काम तो नहीं कर रहे हैं? याद रखिए, कोई भी काम सवाब का नेकी का काम तब तक नहीं बन सकता है जब तक उसके ऊपर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहर ना हो। सिर्फ नीयत के अच्छा होने से कोई काम अच्छा अमल नहीं बन जाता है। सिर्फ करने वाले की नीयत अच्छी हो, इरादा उसका अच्छा है, मकसद उसका नेक है, इससे वो काम इबादत के दर्जे को नहीं पहुंच जाता है, बल्कि नीयत इरादे मकसद के नेक अच्छा होने के साथ साथ रसूल करीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत में उसका होना भी जरूरी है। आपकी लाही शरीयत में, आपके पहुंचाए हुए दीन के अंदर उस काम का वजूद और सबूत भी होना चाहिए। तो जब तक ये दोनों चीजें नहीं होंगी तब तक वो काम सवाब का काम नहीं बन सकता है, इबादत का काम नहीं बन सकता है। बड़ी ही आसान बात है जो आज अक्सर लोगों को समझ नहीं आती है। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत से क्योंकि सबूत नहीं है इसका, जैसा कि अभी हमने बयान किया, तो इसलिए अगर कोई कहता है कोई कर ले तो क्या हर्ज है, इसका जवाब यह है, हर्ज यह है कि आप उस काम को इबादत समझ रहे हैं, आप वो अमल नेकी समझकर कर रहे हैं जिसको नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इबादत या नेकी नहीं कहा है। और ये इतना बड़ा जुर्म है, इतनी बड़ी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी है कि ऐसा शख्स नबी करीम अलैहिस्सलाम से आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है, और इससे बड़ी अल्लाह के रसूल की गुस्ताखी क्या होगी, इससे बड़ा हर्ज क्या होगा, इससे बड़ा नुकसान और इससे बड़ा जुर्म क्या होगा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक काम को इबादत नहीं कहा लेकिन एक मुसलमान जबरदस्ती उस काम को इबादत शुमार कराने के ऊपर तुला हुआ है, इससे बड़ी और गुस्ताखी और हर्ज वाली बात क्या होगी। जबकि हमारे नबी रसूलुल्लाह ने एक उसूल बयान फरमा दिया है, सही मुस्लिम में यह हदीस मौजूद है हजरत अबू हुरैरा की कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तख्तसु लैलतल जुमुअति बिक़ियाम मिन बैनिल लयाली, कि रातों में से जुमा की रात को क्याम के लिए खास ना करो, यानी दूसरी रातों को छोड़कर, हफ्ते की बाकी रातों को छोड़कर जुमा की रात को अगर कोई खास करके क्याम करता है तो अल्लाह के रसूल ने मना फरमाया। मतलब यह है, अगर कोई ये समझे हफ्ते की रात है, इतवार वगैरह बाकी दिनों की रातें हैं, उनमें वो क्याम नहीं करता है, नवाफिल नहीं पढ़ता है, लेकिन जुमा की रात जब आती है तो वो समझता है क्योंकि कल जुमा का दिन है, जुमा का दिन बड़ा अफजल है, बड़ी उसकी फजीलत मकाम और मर्तबा है, तो जब जुमा के दिन की फजीलत है तो जुमे की जो रात है उसकी भी बड़ी फजीलत है, तो वो जुमे की रात को खास करके हफ्ते की बाकी रातों को छोड़कर सिर्फ जुमे की रात में क़याम करता है, नवाफिल पढ़ता है, इबादत करता है। नबी अलैहिस्सलाम ने इस हदीस के अंदर इस चीज से मना फरमाया है। अब जो कहता है कि हर्ज क्या है, हर्ज यह है कि आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत कर रहे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अपनी मर्जी से किसी रात को खास नहीं करना है क़याम के लिए, इबादत के लिए, और आप अपनी मर्जी से 27 रजब की रात को क़याम के लिए खास कर रहे हैं, और 27 रजब की रात भी वो जिसको आप शबे मेराज का नाम दे रहे हैं, और उस रात को मेराज पर जाना सिरे से साबित ही नहीं है, आप अपनी मर्जी से उसको शबे मेराज भी कह रहे हैं और फिर उससे बढ़कर उसको इबादत वाली फजीलत वाली रात भी कह रहे हैं। हर्ज यह है कि आप नबी करीम अलैहिस्सलाम के इस हुक्म की मुखालफत कर रहे हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने रोका लेकिन यह मुसलमान बाज नहीं आ रहा है, रुक नहीं रहा है, इससे बड़ा हर्ज क्या होगा, इससे बड़ा नुकसान क्या होगा? तो इसीलिए हमें इस चीज को जान लेना चाहिए, समझ लेना चाहिए और अच्छी तरह से जहन नशीन कर लेना चाहिए कि ये जो दीन का मामला है इसमें हमारी मनमानी नहीं चलेगी। दीन अल्लाह का है, अल्लाह की तरफ से जो हुक्म आएगा, नबी करीम अलैहिस्सलाम की तरफ से जो हुक्म आएगा, जो तालीमात आएगी, सिर्फ वही दीन है। लोगों के कहने से कोई चीज या काम दीन नहीं बन सकता है। और फिर एक बड़ा ही अफसोसनाक पहलू यह है कि आज अक्सर लोग, खास तौर पर हमारे मुल्कों के अक्सर लोग,
अक्सर मुसलमान वो 27 रजब को ये सारे के सारे एहतिमाम तो करते हुए नजर आएंगे, लेकिन नबी करीम अलैहिस्सलाम के मेराज पर जाने का मकसद क्या था? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने पैगंबर को मेराज करा के आपकी उम्मत को यानी हमें मुसलमानों को मेराज के जरिए पैगाम क्या दिया है, क्या सिखाया है, उसका आज अक्सर लोगों को पता ही नहीं। अपने गुमान के मुताबिक तो लोग मेराज की खुशी में ये सारा कुछ कर रहे हैं। इस रात को हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पर गए थे, हमें बड़ी खुशी है, जिसके लिए हम इस रात को जागते भी हैं, नफिल भी पढ़ते हैं और इसके दिन को रोजा भी रखते हैं, बड़ी खुशी है। लेकिन मकसद क्या था मेराज का? अल्लाह तबारक व तआला ने यह मेराज अपने नबी को कराई क्यों और इसमें मुसलमानों को सिखाना क्या मकसूद था? कौन कौन से दर्स उम्मत मुस्लिमा को दिए गए, कौन कौन सी चीजें सिखाई गई, क्या तरबियत की गई? नबी अलैहिस्सलाम को मेराज कराकर इसका पता ही नहीं है सिरे से। इसलिए हम देखते हैं कि हमारे मुआशरे में ऐसे लोग जो ये सारे के सारे काम करते हैं इस मौके के ऊपर और अपने गुमान के मुताबिक मेराज की खुशी में वो करते हैं, हम देखते हैं कि वो अक्सर शरीयत की मुखालफत करते हुए नजर आते हैं। यानी जिस मकसद के तहत मेराज कराई गई थी उन मकासद की वो मुखालफत करते हुए नजर आते हैं अमली तौर पर। मिसाल के तौर पर मेराज के जरिए अल्लाह तबारक व तआला ने मेराज के जरिए हमें उम्मत मुस्लिमा को एक बहुत बड़ा पैगाम यह दिया है कि हमने अकीदा तौहीद को अपनाना है और अल्लाह के साथ शिर्क नहीं करना है। यह पैगाम दिया गया है। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद की सही मुस्लिम में रिवायत है कि नबी अलैहिस्सलाम को मेराज की रात जो चीजें दी गई उनका वो जिक्र करते हुए कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक चीज ये भी अता की गई कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो उम्मती इस हाल में वफात पाएगा कि अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता होगा, आपको यह खुशखबरी सुनाई गई कि आपके उस उम्मती के बड़े गुनाहों को कबीरा गुनाहों को माफ कर दिया जाएगा। अब जरा सोचिए यह खुशखबरी देकर उम्मत मुस्लिमा को क्या पैगाम दिया जा रहा है? यही पैगाम दिया जा रहा है कि अकीदा तौहीद खालिस होना चाहिए और अकीदा तौहीद के अंदर शिर्क की मिलावट नहीं होनी चाहिए। अगर बंदे का अकीदा खालिस है, ईमान खालिस है, तौहीद खालिस है और ईमान में, अकीदे में, तौहीद में शिर्क की मिलावट नहीं है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर चाहेगा तो बंदे के बड़े बड़े गुनाहों को माफ कर देगा, उसके कबीरा गुनाहों को बख्श दिया जाएगा, या तो इब्तिदा से ही बख्श दिया जाएगा शुरू से ही, या फिर यह होगा कि अपने उन बड़े गुनाहों की वजह से वो जहन्नम में चला जाएगा लेकिन वहां पर हमेशा हमेशा के लिए नहीं रहेगा, बल्कि तौहीद की बरकत से, खालिस ईमान की बरकत से उसको उसके गुनाहों की सजा पूरी होने के बाद या उससे पहले शफात और सिफारिश के जरिए जहन्नम से निकाल दिया जाएगा। और आज हम देख सकते हैं कि जो लोग मेराज की खुशी मनाते हैं उन्हीं की अक्सरियत शिर्क के अंदर मुब्तला है, अकीदा तौहीद के अंदर शिर्क की मिलावट की हुई, कब्रों के ऊपर सजदे, मजारों के तवाफ, गैरुल्लाह को पुकारना और इसी तरह से अल्लाह के नेक बंदों के लिए नजर नियाज वगैरह, उनसे दुआएं करना, औलाद उनसे मांगना और फिर उनके लिए जानवर जिबा करना वगैरह, ये सारे के सारे इबादत के काम अल्लाह के अलावा अल्लाह के नेक बंदों के लिए किए जा रहे हैं जो सराहतन शिर्क है, सरी शिर्क है, जिसके शिर्क होने में कोई शक नहीं। पैगाम यह था उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि तौहीद अपनानी है, तौहीद खालिस उसके ऊपर डट जाना है। लेकिन आज उम्मत ने क्या किया, मेराज पर जाने की खुशी तो मनाई लेकिन जो मकसद था, पैगाम था और बहुत बड़ा तरबियती दर्स और फायदा था उसको भूल गए। उम्मत की अक्सरियत के अकीदों के अंदर शिर्क की मिलावट, ईमान के अंदर शिर्क की मिलावट, लेकिन ना उसकी फिक्र है और ना ही उसके बारे में जानते हैं और खुशी क्या मना रहे हैं, मेराज पर जाने की। काश हम
मेराज पर जाने की खुशी मनाने की बजाय मेराज के हकीकी मकासिद को समझ लेते और उससे जो सिखाया जा रहा है उसको हम सीख कर उसके ऊपर अमल कर लेते, यकीनन यही बात हमारे निजात के लिए काफी होती। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज वाली रात उस एक अल्लाह की बंदी मुवाहिद औरत, उसके बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया। मुस्नद अहमद में तफसीली हदीस किस्सा मौजूद है, तफसील बयान करने का वक्त नहीं है। इशारतन जो फिरौन की बेटी को कंघा किया करती थी, हजरत मूसा पर ईमान ले आई, फिरौन के रब होने का इनकार किया, सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की रुबूबियत को माना, तौहीद का इकरार किया और उसके ऊपर डटी रही और ऐसी इस्तिकामत इख्तियार की कि उसके छोटे छोटे बच्चों को एक एक करके जला दिया गया, आग के अंदर फेंक दिया गया, हत्ता कि खुद उसको भी आग के अंदर फेंक दिया गया। उस अल्लाह की बंदी ने अपने बच्चों की कुर्बानी दे दी, अपनी जान को भी कुर्बान कर दिया, लेकिन अकीदा तौहीद के ऊपर खलल नहीं आने दिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या एजाज दिया उसको, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मुझे मेराज वाली रात एक बड़ी ही उम्दा खुशबू आई, बड़ी उम्दा किस्म की खुशबू मैंने सूंघी। हजरत जिब्रील से पूछा तो उन्होंने बताया कि ये उस अल्लाह की बंदी और उसकी औलाद की खुशबू है कि जो फिरौन की बेटी को कंघा किया करती थी। और फिर पूरा किस्सा उस हदीस के अंदर मजकूर है। तो मेराज के जरिए तो हमें यह पैगाम दिया जा रहा है कि जो मुवाहिदीन हैं, जो अपने अकीदे को, ईमान को शिर्क की मिलावट से पाक करने वाले हैं और अकीदे तौहीद पर इस्तिकामत इख्तियार करने वाले हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने उनको इस कदर बुलंद दर्जात से नवाजा हुआ है और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमेशा की कामयाबी उन्हीं के नाम कर दी। तो मेराज के जरिए तो हमें यह पैगाम दिया गया था और ये चीज हमें सिखाई गई थी, बड़ा अहम दर्स दिया गया था। लेकिन जो मेराज का सबसे अहम सबक था, सबसे अहम दर्स था, हमने उसी को भुला दिया है। और क्या कर रहे हैं, मेराज पर जाने की खुशी में बिदात के अंदर मुबतला है, नए नए काम गढ़कर अपनी जान के ऊपर एक और जुल्म कर रहे हैं। और फिर दूसरी चीज, ये जो वाकया मेराज है, इसके जरिए अल्लाह तबारक व तआला ने हमें एक चीज ये भी सिखाई है कि हमने अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरना है। अल्लाह का खौफ, अल्लाह का डर, अल्लाह की खशियत वो हमारे अंदर होनी चाहिए। एक हदीस में आता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मेराज वाली रात मैं जब हजरत जिब्रील के पास से गुजरा तो उनकी हालत और कैफियत ये देखी कि अल्लाह के डर की वजह से, अल्लाह की खशियत की वजह से उनकी हालत और कैफियत ये थी जैसे पुराना कपड़ा होता है। अल्लाह के डर की वजह से ये उनकी हालत थी। हजरत जिब्रील जो सैयदुल मलाइका है, फरिश्तों के सरदार है, फरिश्तों में सबसे अफजल है और फिर उनकी फजीलत, उनका मकाम और मर्तबा बहुत ज्यादा है, शरीया अहकाम के पाबंद नहीं है और हालत और कैफियत ये है अल्लाह की एक लम्हा भर के लिए भी मुखालफत नहीं करते हैं। लेकिन अल्लाह ताला के खौफ की ये कैफियत के जैसे आप फरमाते हैं कि पुराना कपड़ा जिसको जमीन पर बिछाया जाता है या ऊंट की पुश्त के ऊपर बिछाया जाता है और फिर उसके ऊपर पलान और कजावा रखा जाता है, जैसे वो जमीन या ऊंट की पुश्त के साथ चिपका हुआ होता है, लगा हुआ होता है, हजरत जिब्रील इसी तरह से उन्होंने अल्लाह की खशियत और खौफ की वजह से आजी इख्तियार की हुई थी। और आज हम अपनी हालत देख लें, मेराज बनाने की खुशी है, मेराज नबी सलाम की मेराज पर जाने की खुशियां मना रहे हैं, लेकिन अल्लाह का खौफ, अल्लाह की खशियत, अल्लाह का डर, उसका हमारी जिंदगी के अंदर कोई नामो निशान भी नहीं। अगर अल्लाह का डर होता तो हम फराइज को जाया ना करते, अल्लाह का खौफ होता तो उसकी नाफरमानी ना करते और जिन चीजों को, कामों को उसने हराम करार दिया है हम उनके करीब भी ना जाते। और जो मेराज की खुशियां मना रहे हैं अपने जाम में, अपने गुमान के अंदर, वो फराइज को भी छोड़ते हैं, बड़े बड़े हराम काम भी करते हैं, सूद भी खाते हैं, शराब भी पीते हैं, जिना भी करते हैं, बड़े बड़े हराम काम करते हैं। और उन्होंने यही समझा हुआ है 27 रजब की रात को चरागा करेंगे, जाग लेंगे, 2-4 नफिल पढ़ लेंगे, सारे गुनाह माफ हो जाएंगे। सारा साल नमाज छोड़ी
इस रात को आकर अगर इबादत कर ली, दो चार नफिल पढ़ ली, वो समझते हैं सारे साल नमाज पढ़ने का जो गुनाह है वो माफ हो गया, नमाज न पढ़ने का जो गुनाह है वो माफ हो गया। तो ये चीजें आज हमारी ये कैफियत है, हजरत जिब्रील की ये कैफियत मेराज वाली रात, अल्लाह के खौफ और अल्लाह के डर की ये कैफियत। और तीसरी चीज जो हमें मेराज के जरिए बड़ी आम चीज सिखाएगी वो ये है कि हमने अल्लाह तबारक फताला की हुदूद, अल्लाह की जो हदें हैं मुकर्रर करदा, उनका ख्याल करना है, उनकी हिफाजत करनी है और अल्लाह की हुदूद को क्रॉस नहीं करना, तजावुज नहीं करना, फलांगना नहीं। सूरह नजम में अल्लाह ताला ने वाक़ मेराज का जिक्र करते हुए नबी सल्लम के बारे में फरमाया मा ज़ागल बसरु वमा तगा, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह भटकी नहीं, यानी दाएं बाएं नहीं गई, वमा तगा और ना ही हद से आगे बढ़ी। तो अल्लाह ताला ने इस आयत के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कमाल अदब का बयान किया है, कमाल अदब जिक्र फरमाया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी अल्लाह की ताजीम, इतना अदब और इतना हुदूद इलाही का ख्याल कि अल्लाह तबारक व ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंख को अपनी जो निशानियां दिखाई आपने वही देखी, और उन निशानियों को देखते हुए आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर इधर उधर नहीं भटकी, सिर्फ वहीं पर आपकी नजर कमाल अदब। और फरमाया वमा तगा, हद से आगे भी नहीं बढ़ी, यानी अल्लाह ताला ने जितना दिखाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर निगाह ने सिर्फ उसी को ही देखा, उससे आगे बढ़कर कुछ नहीं देखा। तो ये भी आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कमाल अदब है। तो इससे पता चल रहा है कि अल्लाह ताला का अदब कैसे होना चाहिए, अल्लाह की ताजीम कैसे होनी चाहिए और अल्लाह की हुदूद का ख्याल कैसे करना चाहिए। ये वाकया मेराज से बड़ा अहम सबक सीखने को मिल रहा है। और आज हम अपनी जिंदगी देख लें, और खास तौर पर वो मुसलमान जो 27 रजब की रात को शबे मेराज समझकर इसको ये सारा कुछ करते हैं, मेराज की खुशी में सारा कुछ कर रहे होते हैं, वो भी देख लें कि अल्लाह की हुदूद को कैसे और किस तरीके से हम पामाल करते हैं अपनी जिंदगी के अंदर। हमारी जिंदगी के अंदर हुदूद इलाही की कोई अहमियत है भी सही कि नहीं है? अल्लाह की हुदूद को पामाल करना, रब की हुदूद को फलांगना, ये हमारी जिंदगी में ये बिल्कुल आम सी चीज है। हालांकि अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर फरमाया तिलका हुदूदुल्लाह फला तअतदूहा, ये अल्लाह की हदें हैं, इनसे तजावुज नहीं करना है और इनको फलांगना नहीं है। और आज एक मुसलमान की जिंदगी या उसके उसका गुजरने वाला ज्यादातर वक्त वो अल्लाह ताला की हुदूद को फलांगने में और अल्लाह की हुदूद को तजावुज करने में गुजरता है। इसी तरीके से वाकया मेराज से एक बड़ा अहम सबक हमें यह भी मिलता है कि हमें अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात के ऊपर यकीन करना चाहिए, यकीन होना चाहिए, अगरचे बजाहिर उस चीज का वाकई होना मुमकिन ना हो, हमारी नजर में वो काम बजाहिर ना हो सकता हो, लेकिन अगर अल्लाह ने कहा है, उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, तो हमें उसकी तस्दीक करनी चाहिए और उसके ऊपर यकीन रखना चाहिए, उसके बारे में हमें किसी किस्म का शक और शुबा ना हो। इसलिए कुरान के अंदर अगर कोई बात आ गई हम उसके ऊपर यकीन रखें कि ऐसा ही होगा, ऐसा ही है। और इसी तरीके से सही हदीस में जो बात आ गई हमें उसके ऊपर भी यकीन होना चाहिए कि वाकई बात वैसे है जैसे अल्लाह के रसूल ने फरमाई। तो ये यकीन होना चाहिए अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामिल मुकम्मल तस्दीक अल्लाह की बात के ऊपर, नबी करीम अलैहिस्सलाम की सही हदीस के ऊपर जो उसके अंदर बात हुई है उसके ऊपर मुकम्मल यकीन, ये इसका दर्स भी हमें वाकया मेराज से मिल रहा है। अब उस जमाने में जब ये जदीद वसाले सफर नहीं थे, हवाई जहाज, ट्रेन, बसें वगैरह, तो उस वक्त यकीनन मक्का मुकर्रमा से बैतुल मुकद्दस तक जाना और फिर वहां से आसमानों तक जाना, आसमानों तक जाना तो दूर की बात है, मक्का से मदीना, मक्का से बैतुल मुकद्दस तक शाम तक रातों रात, रात के कुछ हिस्से में जाना और जाकर वापस आना बजाहिर मुमकिन नहीं था। लेकिन हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह अन्हु से जब यह सवाल किया गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा कह रहे हैं, तो हजरत सिद्दीक अकबर ने क्या फरमाया था? फरमाया था कि अगर उन्होंने कहा है तो फिर सच कहा है। और यहीं से उनको फिर सिद्दीक का लकब मिला है।
तो हमारा ईमान भी सिद्दीक की तरह होना चाहिए रजी अल्लाह को। अब देखें उस वक्त का जो तजर्बा था, सफर का मुशाहिदा था, वो बिल्कुल इसके बरक्स था, बिल्कुल इसके बरक्स था, क्योंकि ऐसा मुमकिन नहीं था। लेकिन हजरत सिद्दीक का ईमान देखें, कहा कि अगर अल्लाह के रसूल ने ऐसे फरमाया है तो फिर उन्होंने सच कहा है। हमारा ईमान भी इसी तरह का होना चाहिए, ऐसा ना हो कि कुरान की किसी बात को, सही हदीस की किसी बात को हम अपनी अकल के ऊपर परखना शुरू कर दें, तजर्बे मुशाहदे साइंसी तहकीकात तजर्बात उनके ऊपर परखना शुरू कर दें, जैसा कि आज बहुत सारे मुसलमानों का मामला है, तो यह बड़ा खतरनाक तर्ज अमल है। तजर्बे के ऊपर परखेंगे, मुशाहदे के ऊपर परखेंगे, अपनी अकल के ऊपर परखेंगे। अकल में बात आ गई, ठीक है जी, हम इसको मानते हैं। अकल में बात नहीं आई, हम नहीं मानते, हमारी अकल में नहीं बात आ रही है। तो आप अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाए हैं या अपनी अकल पर ईमान लाए हैं? इसी तरह से साइंसी तहकीकात, साइंसी तजर्बात, उनके ऊपर कुरान और सही हदीस की बात को, नबी सलाम के सही फरामीन को बाज मुसलमान परखते हैं। साइंसी तजर्बात तहकीकात के मुताबिक उतरे कुरान की बात, रसूलुल्लाह की बात, ये ठीक है जी बिल्कुल, क्योंकि साइंसदानों ने ऐसे कहा, साइंस ऐसे कहती है, और अगर उसके खिलाफ हो तो ये बात दुरुस्त नहीं है जी, ये बात गलत है, साइंस इसको नहीं मानती है, साइंसदान इसकी तस्दीक नहीं करते हैं। तो नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, इस मुसलमान का साइंसदान साइंस के ऊपर ईमान है या फिर अल्लाह और उसके रसूल के ऊपर ईमान है? अजीब मामला है बाज लोगों का कि वो काफिर, मुलहिद, बेदीन, दहरिये किस्म के साइंसदान उनकी बातों और तहकीकात को मान लेते हैं, आंखें बंद करके मान लेंगे, लेकिन अल्लाह और उसके रसूल की बात को नहीं मानेंगे, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। तो मेराज से, वाकई मेराज से हमें यह यकीन का दर्स मिल रहा है कि अल्लाह और उसके रसूल अलैहिस्सलाम की बात की हमने तस्दीक करनी है। अल्लाह ने कुरान के अंदर कहा कि हमने अपने नबी को रातों रात ये मेराज कराई, हमारा ईमान ऐसे हुआ है। नबी अलैहिस्सलाम ने सही हदीस के अंदर फरमाया, बुखारी मुस्लिम मुस्नद अहमद वगैरह में लंबी हदीस है, तफसील है उसके अंदर वाकई मेराज की, आपने फरमाया मुझे मेराज कराया गया, हमारा ईमान है कैसे हुआ है? बज़ाहिर इसका वाकई होना मुमकिन नहीं, लेकिन क्योंकि हमारे रब ने कहा है, हमारे नबी अलैहिस्सलाम से ये बात साबित हो गई है, इसलिए हमारा उसके ऊपर ईमान है, यकीन है, और हम उस बात की तस्दीक करते हैं मुकम्मल तौर। और फिर मेराज के जरिए एक बड़ा ही अहम पैगाम जो मुसलमानों को दिया गया था वो है 5 वक्त की नमाज। तफसील आप जानते हैं कि पहले 50 फर्ज हुई, कम करते करते 5 रह गई। तो 5 नमाजें अल्लाह तबारक व ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के ऊपर फर्ज करार दी। तो हर मुसलमान मर्द और औरत के ऊपर ये 5 नमाजें पढ़नी फर्ज है, बड़ी अहम इबादत है, बड़ी अल्लाह ताला के नजदीक इसकी अजमत और इसकी अहमियत है। आप अंदाजा लगा लें कि अल्लाह ताला को नमाज से कितनी मोहब्बत है। अल्लाह ताला ने पहले 50 मरतबा 24 घंटों में दिन और रात में 50 मरतबा अल्लाह ने इस इबादत को फर्ज करार दिया। तो इससे पता चलता है कि नमाज का अल्लाह के इतना बड़ा मकाम है, इतना अल्लाह मोहब्बत करता है नमाज की इबादत से। और फिर कम करते करते 5 रह गई। बाकी जो अरकान इस्लाम है, ज़कात को देख लें, साल के बाद वो भी उसके ऊपर जिसके पास इतना माल हो, जिसके ऊपर ज़कात शरीयत ने रखी है, साल के बाद फर्ज होती है। रमजान के रोजे भी साल के बाद आते हैं। हर जिंदगी में सिर्फ 1 मरतबा साहिब इस्तेदाद के ऊपर फर्ज है, लेकिन नमाज दिन और रात में 24 घंटों में 5 मरतबा मुसलमान मर्द और औरत के ऊपर फर्ज है। तो नमाज की अहमियत बताई गई, नमाज की अजमत बताई गई, और नमाज का क्या मकाम है अल्लाह ताला के नजदीक दीन इस्लाम के अंदर, यह भी बताया गया मेराज वाली रात। लेकिन हमने क्या किया, हमने नमाजों को जाया किया। 27 रजब की रात को शबे मेराज समझकर मेराज की खुशी मनाने वालों की अक्सरियत नमाज नहीं पढ़ती, नमाजों को जाया किया हुआ है। खुशी किस चीज की, अल्लाह के रसूल मेराज गए थे इस रात, मेराज पर गए थे इस रात, और इसी रात को जो 5 नमाजें फर्ज हुई वो जाया कर दी। और साहिब मेराज की यह कैफियत हो कि आप अलैहिस्सलाम ने कभी कोई एक नमाज कजा नहीं की हो, छोड़ना तो दूर की बात है, कजा की हो आपने जानबूझकर, कोई ऐसी मिसाल नहीं मिलती है। और इस उम्मती की हालत यह है कि मेराज पर जाने की खुशी तो है लेकिन पूरा साल ये एक नमाज पढ़ता भी नहीं है, और यह समझता है कि 27 रजब की रात को
आठ दस दो चार नफिल पढ़ लूंगा, थोड़ी सी इबादत कर लूंगा, क्याम कर लूंगा, तो मुझे क्या जरूरत है नमाज पढ़ने की। तो असल जो मकसद था वो हम भूल गए, उसको नजरअंदाज कर दिया, छोड़ दिया, और जो चीज दीन के अंदर थी ही नहीं उसको हमने दीन समझ लिया, उसको हमने इबादत समझ लिया। तो ये बड़ा एक अजीब किस्म का मामला है। अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इन चीज़ों की हकीकत को पहचानने की तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें खालिस दीन को पहचानने की तौफीक अता फरमाए। जो खालिस दीन है अल्लाह ताला में, उस खालिस दीन को पहचानने की तौफीक अता फरमाए, ताकि हम उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकें, उसके ऊपर अमल कर सकें, और अल्लाह ताला हमें शिर्क से महफूज रखे, अल्लाह ताला हमें तमाम किस्म की बिदआत से बचाए। अकूल कौली हादा वअस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम, सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका वअतूबु इलैक।